बद्रीनाथ में कोई भी कुत्ता नहीं भौंकता। कुत्ते बहुत हैं वहाँ, पर कुत्ते भौंकते नहीं। बिजली चमकती तो है पर आवाज नहीं करती। बादल बरसते तो है पर वो कड़कते नहीं। सांप बिच्छू कोई भी जहरीली वस्तु, परंतु उनके अंदर जहर नहीं होता, क्योंकि हमारे शास्त्र कहते हैं कि भगवान बद्रीनाथ में ध्यान में बैठे। तो जब ध्यान में बैठे हैं तो उनको किसी प्रकार का शोर शराबा नहीं चाहिए। प्रकृति को पता है कि नारायण भगवान है, ये ध्यान में बैठे हैं।